इस पे मैग्नेट फिट होता है उसके बिल्कुल आपने सामने रखना है। उसको आप किसी भी चीज़ से मेजर कर सकते हैं, आपको पता चल जाए कि ये बिल्कुल एग्जैक्ट काटर के सामने है। अगर टाइमिंग गियर के ऊपर जो डॉट है आगे पीछे हो जाए तो आपकी बाइक मिसिंग करेगी, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम करेगी या तो स्टार्ट ही नहीं होगी। तो अब इसको फिट करने के लिए पुराना टाइमिंग गियर आपने नए टाइमिंग गियर के आगे रखना है। किसी भी पुराने पुलर की मदद से आपने हल्की हल्की चोट लगा के इसको शाफ्ट के ऊपर फिक्स कर लेना है। अगर आप फिक्स नहीं करेंगे, डायरेक्ट पुलर की मदद से इसको फिट करेंगे तो जब आप फिट कर रहे होंगे तो ये टाइमिंग आउट कर देगी, यानी शाफ्ट के ऊपर से टाइमिंग गियर की जो टाइमिंग है आउट हो जाएगी। उसके लिए फिर आपको पुलर की मदद से टाइमिंग गियर को बाहर निकाल कर दोबारा से फिट करना पड़ेगा, और जब आप बाहर निकाल के दोबारा फिट करेंगे तो ये आवाज़ पैदा करने लग जाएगी। इसको फिट करने का सबसे बेस्ट तरीका यही है, आप पुलर की मदद से बिल्कुल इसी तरीके से फिट करेंगे तो आपको कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं आएगी। बिल्कुल ईजिली आप फिट कर सकते हैं अपनी बाइक में।